हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम बना रहे काढ़ा। ये पानी 2 गिलास, ये हल्दी, गुड़, तेजपत्ता, काली मिर्च 7-8, सिनेमन पाउडर, दालचीनी, अजवाइन, तुलसी की पत्ता, अदरक, 2 हरी इलायची, इसको ग्रेट कर लेंगे अदरक को। हरी इलायची को कूट कर मिलाएंगे। इसको मिला देंगे 2 चम्मच से, और काला नमक आधी चम्मच से भी आधा। ये बन गया है। 2 गिलास से भी कम बचा है।